एलोन मस्क का साइबर ट्रक हुआ फेल। ये खबर आपने सुनी थी होगी, लेकिन क्या आपने इसकी वीडियो देखी है? तो पहले वो अपने कर्मचारी को कहते हैं कि इसे नॉर्मल गाड़ी के दरवाजे पे हथौड़ा मारो, मारता है तो वो पचक जाता है। फिर साइबर ट्रक पे मारता है तो कुछ नहीं होता है। उसके बाद उसे वो कहते हैं कि तुम इस पे कांच मारो ग्लास के ऊपर, तो जैसे ग्लास मारता है तो वो टूट जाता है। फिर एलोन मस्क सोच में पड़ जाते हैं ऐसा कैसे हो गया, ये तो हमारे लिए नुकसान समस्या उठ गई है। तो वो फिर उसे धीरे से कहते हैं कि तुम इस दूसरी ग्लास पे धीरे से मारो, फिर वो टूट जाता है। तो एलोन मस्क और घबरा जाते हैं और बाद में गुस्से से थैंक यू कह के वहाँ से चले जाते हैं, क्योंकि उनका साइबर ट्रक फेल हो चुका है।